नमस्कार जय जगन्नाथ सुनीता फुटे को स्वागत करुच्ची। तो आज मुझे नुआ एक वीडियो सहित तो ये मुझे कंचा कदली आलू तो युगुड़ाक मु बरा बनईबी। ताले चलतु मुझे बनाऊँगी आपण मानक देखुची। तो ये मुझे हलदी पानी से मु कदली को छड़ेकी से पकेबी। तो कदली को मुझे भाव में छड़े नहीं हलदी पानी रे पकई दूची। तो सब कदली को मुझे छड़े नेबी। तो ये मु कदली और आलू को काटी नहीं बर्तमान ताको मु सिझेकी आणुची। तो ये मु कदली और आलू को सिझेकी आनी तो ये मु भल भाव में गोल नेबी। तो प्रथम से कौन कौन मिसौची देखु मुझे रसुण को छेची नहीं दूँ कंचा लंका पियाज को काटिक नहीं गुड़ को गोल दूची। तो ये पियाज लंका रसुण से गुड़ी को भलसे गोली नहीं मुझे कॉर्नफ्लोर 2 चम्मच से दे दूची बेसन 2 चम्मच गोटे चामच रु कम दूची जीरा गुंड आधा चामच रु कम लंका गुंड कहीं मुझे कंचा लंका काटिकी देची। तो ये सब को मुझे भलसे गोली देवी। दे दूची आवश्यकता अनुसार लुण। तो ये कदली और आलू को भलसे गोल रखीदे। चलते एथर बरा प्रस्तुत करवा। तो तावा ये आमर ताती गलानी से पकई नौ तेल। तो ये मु बरा को गोटी गोटी कर भाजी नेबी। तो ये भाव में मुझे सबू बरा गुड़ी को भाजी नेबी। तो बरा गुड़िक ओल्टे देवी। गोटे साइड बहुत सुंदर भाव में लाल लाल हो जाए। तो बरा ये आमर भाजी प्रस्तुत हो गला से गुड़ को मुझे काढ़ी नौची।
सेम प्रोसेस रे सब बरा गुड़िक मुझे भाजी तो ये प्रस्तुत हो गला आमर कदली आलू बरा। तो यहीपर नुआ नुआ वीडियो देखापी आम चैनल सहित जोड़ी होकि रुहतु लाइक करूँ शेयर करूँ आउ चैनल नुआ थे सब्सक्राइब करने को जमारू भी भूलु ना। रोचे नमस्कार।